एक छोटे ढाबे में बारिश से बचने के लिए एक बुजुर्ग औरत आई। उसके कपड़े भीग चुके थे और वह कांप रही थी। उसने चाय और 2 रोटियों का ऑर्डर दिया, लेकिन पैसे गिनते समय उसकी हथेलियां कांप रही थीं। पास की मेज पर बैठा एक युवक चुपचाप उठा, काउंटर पर गया और कहा, इसका बिल मेरे खाते में डाल दो। जब औरत को पता चला तो उसकी आंखों में आंसू थे और युवक बस मुस्कुराकर बोला, आज मेरी माँ का जन्मदिन है, आपने मुझे आशीर्वाद दे दिया।